समय की पराकाष्ठा जब अपने चरम पर होती है तब सुल्तान की सल्तनत से नवाब भी उठा लिए जाते हैं। इसलिए जुल्म और जुर्म उतना ही करो जितना कि तुम बर्दाश्त कर सको। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का शेयर शिवम में। अतीक अहमद प्रयागराज और उसके सटे कई जिलों में आतंक का दूसरा नाम, जिसके नाम का आतंक ऐसा था कि लोग उसका नाम लेने वाले की तरफ आंख उठा के भी नहीं देखते थे। वो जब किसी भी महफिल में जाता था तो उसका स्वागत रेड कारपेट और अनेकों सुगंधित पुष्पों की वर्षा के साथ किया जाता था। उसके पाले गए गुर्गे भी खुद को अतीक से कम नहीं समझते थे। उसकी निगाह जिस भी जमीन पे पड़ जाती थी वो उसे डरा धमका के प्राप्त कर लेता था, चाहे वो किसी की भी क्यों ना हो। उसका काफिला ऐसा था कि कई किलोमीटर तक महंगी गाड़ियां धूल उड़ाती हुई और नियमों को तोड़ती हुई निकल जाती थी और प्रशासन बेबस होके देखता ही रह जाता था। ऐसा खौफ कि कई न्यायाधीश उसका केस लेने से मना कर देते थे। उसे लगने लगा था कि अब दुनिया वैसी ही चलेगी जैसा अतीक चाहता है, और हो भी क्यों ना। जिसके इशारे पे सरकार चले और सरकार में बैठे रहनुमाओं का वो प्यारा और क्यूट सा माफिया उन रहनुमाओं के गोद में बैठे तो भला उसका कोई क्या बिगाड़ लेगा। इतना प्यार मिलने के बाद तो किसी का भी मन बिगड़ जाएगा, लेकिन समय सबका हिसाब रखता है और जब पलट के देता है तो पश्चाताप का भी समय नहीं मिलता है। पिछले दिनों कुछ ऐसा ही हुआ माफिया अतीक अहमद के साथ। बस फर्क ये था कि पहले लोगों के अंदर उसका खौफ था, लेकिन अब उसके अंदर मौत का खौफ था। डरा हुआ था और बार बार कह रहा था कि मुझे साबरमती के जेल में ही रहने दिया जाए, बाबा उसे मार सकते हैं। ये बात वो माफिया कह रहा था जिसने कई लोगों को मारा है, जिसने कई बेगुनाहों को मारा है। जिस प्रयागराज में उसका खौफ था उसी प्रयागराज में उसके सामने ही वहां के लोग उसे बेइज्जत कर रहे थे और वो बेबस खड़ा था, अंदर से टूटा था। आंखें नम थी, रेड कारपेट और फूलों की जगह जूते का माला और लोगों के मुंह से बरबस गालियां ही निकल रही थी। लोगों का जीवन तय करने वाला अतीक अब आजीवन कारावास की सजा पा चुका है। बस इतना याद रहे, स्वर्ग और नर्क यही है, आपके कर्मों का फल यही भुगतना है। उसके कुकर्मों में उसके साथ देने वाले लोग आज उसकी सजा पा रहे हैं। इसलिए जुल्म और जुर्म उतना ही हो जितना कि आप बर्दाश्त कर सको। नमस्कार, जय हिंद।